अच्छा बाबा, दारू पी जा रही है, अभी अम्मा से कह के आऊं। बुआ, ये दारू ना है, ये दवाई है, दवाई, खांसी की दवाई। अच्छा बाबा, मेरा चूतिया बना रहे हो, खांसी की दवाई से नीचे होगा तुम पर इतनी मोटी। सुन ना, छोटी खांसी के लिए दवाई छोटी आवे और बड़ी खांसी में बड़ी दवाई आवे। समझ गया? बाबा, अभी अम्मा से कहने जा रहा हूँ। लंगोर इसकुआ, तो अम्मा ते बड़ी जल्दी कहवे की मत रही है। ले नमकीन खा, ले ले नमकीन खा। बेटा लंगोर, बड़ी खांसी को बड़ी बोतल है। अच्छा बाबा, मेरे चूतिया बना रहे हो, बड़ी और छोटी खांसी कैसी हो गई? बड़ी खांसी कैसी है और छोटी ये वो बड़ी खांसी को मैंने गिलाऊंगा। मैं तो अभी अम्मा से कहने जा रहा हूँ। क्या कर